हुजूर, ये जो वबा बला बीमारी फैली हुई है, इस वबा को, इस बला बीमारी को आलम इंसानियत से दफा फरमाइए। आपकी एक निगाह की बात है मौला, गुलामों की जिंदगी का सवाल है। मौला एक नजर फरमा दीजिए, बिगड़ियों को बना दीजिए, बेड़ों को पार लगा दीजिए। गैब से मदद फरमाइए, आपके चाहने वालों की खैर हो। हुजूर आपकी हिफाजत में, आपकी पनाह में रखिए।